देखा जाए तो गांव के लोगों का हथियार रिवॉल्वर का आविष्कार शायद इसी से हुआ होगा। व्हाट्स अप पीपल, राउर मन के जोहार। मैं हूं रविशंकर और आप हो हमारे साथ हमारे चैनल्स BikenVlog पर। आज हम जा रहे हैं दसम फॉल और हमारे साथ हमारे को राइडर है रणधीर जी। दसम फॉल है, यह तमारा गांव के पास पड़ती है, रांची टाटा रोड पर है और यह रांची से तकरीबन 34 किलोमीटर की दूरी पर है। और यह जगह पुराने समय में दसम गढ़ के रूप में भी जाना जाता था। इस झरने का उद्गम कंचनी नदी से हुआ है। इस झरने की हाइट तकरीबन 144 फीट है, जो काफ़ी मतलब अधिक माना जाता है। अब इस समय तकरीबन 2 बज चुका है और आज दिन संडे है, जिसकी वजह से मुझे लग रहा है यहाँ काफ़ी लोग आए हैं। और जी हाँ, सही में काफ़ी लोग आए हैं और हम सही समय पर पहुँचे हैं, इसलिए हम सही समय पर निकलने का कोशिश करेंगे। अपन गाड़ी को सही जगह पे पार्किंग में लगा देते हैं, फिर चलते हैं नीचे की ओर। कितना भैया? 10। नंबर तो लिखने दो, लिखने दो जी, तुम थोड़ा चेक दे रहे हो, हमको लगा ली ये देखो, ये है जंगली बैर और आप सबने इसे शायद खाया होगा एक बारी तो कम से कम। आप लोग अगर अंदर करते ना, अंदर और भी डेकोरेटिव लगता है, लाइक दैट। आपका डाल सकते हैं ना, कोई दिक्कत तो नहीं। इसके बारे में आप समझा दोगे तो लोगों को ज़्यादा अच्छा। हाँ, पहले जो आदिवासी थे जी जी, वो इसका रेनकोट बनाते थे। हाँ, ये 3 से 4 साल तक आराम से आप यूज कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। बस थोड़ा सा संभाल के रखना पड़ेगा बच्चों से, है ना। ये वाटर मतलब कि पत्ता का, ये बरसात से बचने के लिए स्पेशली है। ये इसमें पत्ता किस चीज़ का है? ये गुंगू का पत्ता है, जो हमारे जंगलों में लरंग में रहता है, लते में रहता है। पेड़ नहीं होता है इसका, लता होता है। जो मतलब ये जो पत्ता होता है वो सूखने के बाद टूटता नहीं है, लचीला ही रहता है, लाइक तंबाकू जो सूखने के बाद भी लचीला रहता है ना। पानी डालोगे तो आप दोबारा वो नॉर्मल हो जाएगा, लाइक वैसे ही है ये। आप मतलब आराम से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये क्या, ये गुलेल है? ये गुलेल है। देखा जाए तो गांव के लोगों का हथियार रिवॉल्वर का आविष्कार शायद इसी से हुआ होगा। आप अपना नाम बता दो। हेमा कुमारी। हेमा कुमारी। आप प्रॉपर यहीं से हो? हाँ, ये आगे का बस्ती मेरा गांव है। हाँ जी, मैं यहीं से। थैंक यू। वेलकम। हमारे साथ अभी थी हेमा जी और अपन अब चलते हैं थोड़ा और नीचे की ओर।
हमने यहाँ काफ़ी अच्छा समय बिताया है और समय काफ़ी हो चुका है। सो अब हमें निकलना चाहिए। सो मैं आप लोगों को एक सजेशन देता हूँ, आप यहाँ बिल्कुल आओ, ज़रूर आओ। मैं तो कहूँगा बार बार आओ। और जिन्होंने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है, प्लीज़ सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और फैला दो सारी जगह इस वीडियो को। बड़ी उम्मीद है आपसे इस वीडियो को लेकर। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में बहुत जल्द।